नमस्कार दोस्तों, एक बार बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने डॉक्टर शिवम शास्त्री के चैनल पे। जैसे कि आप देख रहे हो, आज मैं इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ कि सर्दी का मौसम चल रहा है और आप जानते हो कि तो ऐसे में कई दोस्तों को, हमारे कई सब्सक्राइबर फ्रेंड्स का सवाल था कि सर मुझे कौन सी एंटी एलर्जिक टैबलेट लेनी चाहिए, लिवोसिट्रिजिन लेनी चाहिए या सिट्रिजिन लेनी चाहिए, या इसमें कोई आप बेस्ट एक दवा बताइए जो कि काफ़ी अच्छी हो और कारगर हो कि हमें जो ये जकड़न सर्दी रहती है, छींक आती है, खांसी आती है और एलर्जी हो जाती है ऐसे सीजन ऐसे मौसम में, तो उसके लिए कौन सी बेस्ट दवा होगी और कौन सी हमें चीज़ फ़ायदा करेगी। तो आपको मैं इसमें एक बेस्ट दवा बताने वाला हूँ। आपको कोई भी ज़्यादा डोज यानी कि दवा नहीं लेनी पड़ेगी, ना ही ज़्यादा कोई खुराक लेनी पड़ेगी, ना ही कोई भी सिरप या कुछ भी नहीं लेना पड़ेगा। मात्र एक टैबलेट में आपकी ये एंटी एलर्जी वाली प्रॉब्लम जितनी भी होगी ऐसे सीजन में, जो मोस्टली कई लोगों को, बच्चों को, बड़ों को और बुजुर्ग को हो जाती है, फीमेल्स को, मेल्स को, सबको कई लोगों को हो जाती है, तो आपको प्रॉब्लम नहीं होगी। मैं आपको इस वीडियो में आपको मॉन्टेर एलसी के बारे में बताने वाला हूँ। मॉन्टेर एलसी का मैं यहाँ पे सब कुछ लगा दूंगा, दिखा दूंगा, जैसे कि आप इसके बारे में सब कुछ ईजिली देख सकते हो। वैसे भी यहाँ दिख रही है, कंफर्टेबल आपको दिख रहा होगा। ये मॉन्टेर एलसी है दवा। इसको सिप्ला की कंपनी बनाती है, काफ़ी अच्छी, काफ़ी ब्रांडेड बड़ी कंपनी है सिप्ला, सभी जानते होंगे। मॉन्टेर एलसी ये आपकी एक प्रकार की मॉन्टेलुकास्ट और लिवोसिट्रिजिन टैबलेट होती है। इसमें दो यानी कि दो साल्ट कॉम्पोजिशन पाया जाता है, और जो इसमें मॉन्टेलुकास्ट सोडियम होता है वो इसमें 10 mg होता है, और लिवोसिट्रिजिन हाइड्रोक्लोराइड जो होता है वो होता है 5 mg। तो ये दो मात्र इसमें मॉन्टेलुकास्ट और लिवोसिट्रिजिन होती है, जो कि आपकी एंटी एलर्जी यानी कि सर्दी, छींक, खांसी, जुकाम, जकड़न, ऐसी जिसको भी एंटी एलर्जी और एलर्जी टाइप की कोल्ड हो जाता है, ऐसे टाइम में कोल्ड, कफ और स्नीजिंग टाइप की प्रॉब्लम होती है ऐसे विंटर सीजन में, और जो भी ये सर्दी और बढ़ेगी जनवरी फरवरी में, और भी सर्दी बढ़ती है, तो ऐसे में एलर्जी, एंटी एलर्जी, कोल्ड से रिलेटेड काफ़ी लोगों को दिक्कत होती है। तो उसके लिए बेस्ट मॉन्टेर एलसी है। आपको कोई भी सिरप या किसी भी चीज़ की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। आप मात्र इसको एक टैबलेट इस्तेमाल करो मॉर्निंग टाइम में और एक रात में सोते समय। हाँ, थोड़ी सुस्ती आएगी खाने के बाद, क्योंकि लिवोसिट्रिजिन होता है, तो मोस्टली जितनी भी लेवोसिट्रिजिन या सिट्रिजिन की टैबलेट होती हैं उसको आप लेने के बाद थोड़ी सुस्ती आती है। तो काम में आपके रुकावट, यानी कि जब आप ड्राइविंग कर रहे हो, यानी कि कब जब भी आप कहीं बाहर जा रहे हो, ड्राइविंग कर रहे हो, कोई भी आप कार, मोटर, बाइसिकल्स या कोई भी चीज़, तो आप इसको मत यानी कि अवॉइड करना जब आप घर पे रहो। या हाँ, आप रात में सोते टाइम इसको एक टैबलेट ले सकते हो, तो जो भी आपकी कोल्ड टाइप की दिक्कत होगी वो आपकी नहीं रहेगी। हल्की सुस्ती आएगी, मैं फिर कह रहा हूँ, हाँ, ज़्यादा सुस्ती नहीं आएगी। और साथ ही साथ अल्कोहल जो भी लेते हैं वो अवॉइड करेंगे, तब नहीं लेंगे, क्योंकि फिर आपको नुकसान कर सकती है। बस यही एक इसके साथ रेस्ट्रिक्शन है, बाकी कोई भी इसको ले सकता है। आप अगर 10 साल के नीचे बच्चों को दे रहे हो तो आपको आधी टैबलेट देनी है। 10 साल के ऊपर कोई भी जो भी ले सकता है, चाहे वो लड़का है या लड़की है, मेल, फीमेल या बुजुर्ग, कोई भी 10 साल के ऊपर इसको एक टैबलेट फुल ले सकते हैं। कोई भी इसका नुकसान, साइड इफेक्ट नहीं है। 10 साल के नीचे, मैं फिर कह रहा हूँ, 5 साल से 10 साल के बीच में आप आधी टैबलेट दोगे, और 10 साल के ऊपर कोई भी फुल टैबलेट इसको ईजिली ले सकता है। मॉन्ट्रियर एलसी सिप्ला कंपनी की, ब्रांडेड कंपनी की है। इसकी जो प्राइस है मैं बता दूं, 150 की एमआरपी प्राइस की ये दवा आती है, यानी कि 15 रुपये की एक टैबलेट है। थोड़ी कॉस्टली है, वैसे तो कोई ज़्यादा कॉस्टली नहीं है, पर जितनी भी एंटी एलर्जी, एलर्जी और ये दिक्कत कोल्ड, स्नीजिंग और कफ की होती है ऐसे सीजन में, तो वो प्रॉब्लम्स आपको नहीं होगी। मात्र आप इसको 2 दिन खा लो, यानी कि सुबह शाम अगर लेते हो तो आपको 4 टैबलेट 2 दिन में लेना है, या एक टाइम अगर आप रात में ही ले पाते हो, दिन में आप कहीं बाहर वर्क जॉब में रहते हो या आपको कुछ ड्राइव करना है, देन आप, मैं कहूँगा, अवॉइड करना, तो रात में ही लेना। तो फिर आप मात्र 2 टैबलेट, यानी कि एक रात को आज और एक रात को कल, और इसको लेना ऐसे है कि खाना खाने से आपको आधे घंटे पहले इसको गुनगुने पानी से, जितना आप गुनगुने पानी से लोगे वो आपको बेटर रहेगा। वरना आप नॉर्मल, अगर आपको गुनगुना वाटर नहीं मिलता है तो आप नॉर्मल वाटर से भी ले सकते हो। मात्र एक टैबलेट आपको खाना खाने से आधे घंटे पहले, अगर आप सुबह लेते हो तो नाश्ते के बाद आप लोगे गुनगुने पानी से, और अगर आप रात में लेते हो तो गुनगुने पानी से खाना खाने के 1 घंटे पहले आप इसको एक टैबलेट मात्र लोगे। 15 रुपए की एक टैबलेट ये आती है मॉन्टियर एलसी। मैंने बता दिया, मॉन्टेलुकास्ट, लिवोसिट्रिजिन बेस्ट, जो लिवोसिट्रिजिन जो भी जिनका सवाल था इससे रिलेटेड, ये बेस्ट है। आप इसको इजीली ले सकते हो। नियर बाई आपके जहाँ भी अच्छे शॉप्स होंगे वहाँ पे आपको मिल जाएगा। नहीं मिलता है तो आप इजीली नटॉक्सी लाइफ से कांटेक्ट करके मंगवा सकते हो। मैं तो यही कहूँगा कि आपकी इजीली नियर बाई मिल जाना चाहिए। बाकी कोई भी सवाल है, कोई भी दिक्कत है आपको किसी भी चीज़ से रिलेटेड, तो मेरी पीएस वीडियोस ढेर सारी पड़ी, उनको विजिट करो। आपका जो भी प्रॉब्लम होगा वो सोल्यूशन आपको मिल जाएगा। अगर नहीं मिलता है तो आप इस वीडियो पे कमेंट करो, तो मैं आपको सोल्यूशन यानी कि उस पर वर्क करके आपको वीडियो दूंगा, या मैं आपको रिप्लाई करके आपको जवाब दे दूंगा। किसी भी चीज़ से रिलेटेड, कोई भी डॉक्टर के प्रिस्क्रिप्शन से, या कोई भी दवा आप यूज़ कर रहे हो, या कोई भी चीज़ के बारे में आपको जानकारी चाहिए, तो आप इस वीडियो पे मेरी कमेंट कीजिए। मैं जैसे फ्री हूँ विदिन 24 आवर्स के अंदर आपको रिप्लाई करूंगा दोस्तों। साथ ही साथ इस वीडियो को अभी लाइक कर दो,
और कोई भी सवाल है तो आप कमेंट करके पूछ सकते हो। वीडियो को पहली बार देख रहे हो, चैनल पे पहली बार आए हो तो नीचे जो लाल कलर का सब्सक्राइब का बटन है उसको दबा के जाना, बगल में बेल आइकन उसको प्रेस करके जाना, जिससे कि मैं रोज शाम को 5 बजे वीडियो लेके आता हूँ आपके लिए दोस्तों। तो आप देख सकोगे अपने डॉक्टर शुभम श्रीवास्तव के द्वारा अच्छी अच्छी वीडियोस मेडिकल और हेल्थ में। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में आपके डॉक्टर शुभम श्रीवास्तव के चैनल पर। कीप सपोर्टिंग, कीप वॉचिंग टू योर डॉक्टर शुभम श्रीवास्तव। बी अवेयर, बी सेफ।